दोस्तों मेरे पास है Mivi Roam 2 ब्लूटूथ स्पीकर। ये एक 5 वाट का ब्लूटूथ स्पीकर है और अभी फिलहाल फ्लिपकार्ट में 900 रुपए में मिल रहा है। इसके साथ मेरे पास इसका और एक कॉम्पिटिटर है जो कि है बोट स्टोन 350 प्रो। इसमें 14 वाट का स्पीकर है और अभी फ्लिपकार्ट में ये 1400 रुपीज में मिल रहा है। दोस्तों ये दोनों स्पीकर प्राइस के मामले में उतना ज्यादा कॉम्पिटिटर नहीं है, लेकिन दोस्तों साउंड के मामले में कॉम्पिटिटर है। दोस्तों मैं अभी आप लोगों को इन दोनों स्पीकर का साउंड टेस्ट करके सुनाता हूँ, उसके बाद आप लोग मुझे बताना कि कौन सा स्पीकर का साउंड कैसा है। ब्रह्मचारी लड़कों का जिससे भिड़ा डाका, फिर आन पड़ी दुविधा की घड़ी, जब सुंदर की तीर नजर उसके पड़ोसी से लड़ी। फुल कर दे। এখন একটু পরে মিমি বাজছে, ওটা বাজছে না। এটা দুটোই বাজছে, ওটাও বাজছে এটাও বাজছে। दोस्तों लास्ट में एक चीज आप लोगों को बताना जरूरी है कि दोस्तों जो Mivi का स्पीकर है लगभग 3 साल पुराना है और जो बोट का स्पीकर है सिर्फ 2 दिन पुराना है।